अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज मेरे पास एक 17 इंच का चाइना का टीवी है और इसमें फ़ॉल्ट ये है कि जब भी हम इसको एवी के ऊपर चलाते हैं तो उस वक्त इसकी आवाज़ जो कि साउंड है वो सही आती है, आवाज़ सही आती है। ठीक है जी। और जब भी हम इसको केबल या फिर एंटीने वगैरह के ऊपर चलाते हैं तो उस वक्त इसकी जो कि साउंड है वो सही नहीं आता। ठीक है जी, मैं आपको पहले चेक करा देता हूँ। ये देखें, उजागर किया है। ये हमारा पाकिस्तान से कहा है कि वो ये हमारा एवीस है। ठीक है जी, वो भी आपको मैं चेक करा देता हूँ। इनके जंगबंदी मुआहदे पर हुई रजामंदी पर अमल करने को कहे। ठीक है जी, ये हमारा वीडियो हिस्सा है एवी सरकार का मकसद जम्मू कश्मीर में तरक्की और खुशहाली लाना है। कठवा में एक कैंसर इंस्टीट्यूट। अब मैं इसका जो कि डिश का हिस्सा कट ऑफ कर दूंगा और अब मैं इसके ऊपर केबल चलाऊंगा। ठीक है जी, ये आप देख सकते हैं मैंने गिनती लगा दी है, चैनल नेम लगा दिया है। ठीक है जी, अब मैं आपको इसके ऊपर इसकी आवाज़ देकर चेक कराता हूँ। ये हमारा इसकी वीडियो शो सही नहीं हो रही तो इसका जो कि साउंड है सही नहीं होना, जो कि ये हमारा चैनल है इसका साउंड सही होना चाहिए। ठीक है जी, तो आप देख सकते हैं हमारे इस चैनल के ऊपर भी इसका साउंड ठीक नहीं है और जो कि दूसरा चैनल है उसके ऊपर भी ठीक नहीं है। अब मैं आपको इसकी मज़ीद जो कि सेटिंग है वो लगा कर चेक करा देता हूँ। सर्चिंग से पहले आपको एक और बात बता दूँ कि जो कि हमारा साउंड हिस्सा होता है ये साउंड सिस्टम, ठीक है जी, ये हमारा 5.5 ही होना चाहिए। जब हमारा 5.6 या 5.6 हो जाए तो उस वक्त भी ये साउंड का मसला आ जाता है। तो हमारे टीवी का जबकि 5.5 एम ही है तो ये हमारा ठीक है, इसमें मसला नहीं है। तो जो भी अब मसला है हमारा इसके जो कि आईसी वगैरह या फिर जो भी है, अब हम इसको ओपन चेक करते हैं, फिर इसके वोल्टेज चेक करते हैं, फिर चेक करते हैं क्या इसके किस हिस्से में फॉल्ट है। मेरा नाम है मोहम्मद मुदस्सिर अली खोखर और आप देख रहे हैं अमीर टीवी। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ बेल के बटन को दबा दें ताकि हर इस तरह की आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब हम टीवी को ओपन करते हैं। टीवी हमारा ओपन हो चुका है और अब आप देख सकते हैं कि इसका जो कि केबल का कनेक्शन भी इसको मैंने दे दिया है और उसके बाद ये पावर की तार भी मैंने लगा दिया और उसके बाद इसका जो कि ऑडियो आउट वाले स्पीकर आउट का जैक है उसके ऊपर भी मैंने स्पीकर की तार लगा दी है। ठीक है जी, तो जो कि अब हमने काम क्या करना है, अब हमने काम ये करना है कि इसके हमने वोल्टेज चेक करने हैं। क्या हमारे कहीं से वोल्टेज तो नहीं है, ब्रेक या लो तो नहीं है जिसकी वजह से हमारा जो कि ऑडियो का मसला है। ठीक है जी, तो अब मैं आपको इसके वोल्टेज चेक करा देता हूँ। पावर दे दी मैंने। तो आप शोर सुन रहे हैं। ठीक है जी, ये हमारे 110। अब मैं स्पीकर आउट का जो कि तार है उसको ओपन कर देता हूँ ताकि हमें जो कि आपको मेरी आवाज़ की समझ आ सके। ये भी हमारे ठीक है वोल्टेज, ये भी ठीक हैं 25 वोल्टेज वर्टिकल के। ठीक है जी, ये हमारे रेगुलेटर के और ये हमारे ऑडियो को।
ठीक है जी। हमारे ऑडियो के ऊपर भी वोल्टेज ठीक आ रहे हैं और जब दूसरे वोल्टेज भी ठीक हैं। अब हम जो कि ये रेगुलेटर हैं इनके वोल्टेज चेक कर लेते हैं। ये हमारे 5 भी ठीक हैं और ये हमारे 9 भी ठीक हैं। उसके बाद हम इसकी जो कि सिस्टम को 9 वोल्टेज आ रहे हैं जंगल सिस्टम को, तो आप देख सकते हैं वो भी हमारे ठीक हैं। चैनल के ऊपर भी हमारे वोल्टेज ठीक हैं। ठीक है जी। ये हमारे ट्यूनिंग वोल्ट ठीक है जी। तो वोल्टेज हमारे ठीक आ रहे हैं। तो अब हमने क्या काम करना है, जो कि ये हमारा आईसी है, इसके ऊपर मुकम्मल तौर पर आप देख सकते हैं ये कार्बन जम चुका है। ठीक है जी। ये आप देख सकते हैं। ठीक है जी। तो अब हमने क्या काम करना है, इसको आपने एक तेज़ धारदार चीज़ से इसके आईसी के ये जो कि पॉइंट हैं इनको इस तरह से साफ़ कर देना है, क्योंकि अक्सर जो कि ये आईसी की आपस में जो पिनें होती हैं उनके अंदर कार्बन जम जाए तो उस वक्त ये इसमें मुख्तलिफ मसले आ जाते हैं। ठीक है जी। और ये हमारा EEPROM है जो कि साउंड का या इस तरह का जो कि मसला इस EEPROM में भी आ जाता है IC 2408 में, और जो कि ये हमारा LH76931 IC है इसमें भी फॉल्ट आ जाता है। तो अब हमने ये इसके कार्बन झाड़ा है, तो अब हम इसको चेक करते हैं। कार्बन झाड़ने के बाद क्या हमारा साउंड का मसला हल होता है तो ठीक है, नहीं हल होगा तो उसके बाद हमने इसका ये वाला जो कि EEPROM IC है उसको तब्दील करना है। ठीक है जी। तो उससे भी हमारा मसला हल नहीं होता तो उसके बाद हमने इस IC को चेंज करना है, जो कि सबसे पहला है वो हमने इसका ये कर दिया है और अब हम इसको चेक करते हैं। आपने इस IC को और इस IC को अच्छी तरह से वॉश कर लेना है और उसके बाद इसको हीट मार देनी है ताकि ये खुश्क हो जाए। उसके बाद आपने इसको पावर देकर चेक कर लेना है। तो आप सुन सकते हैं अभी तक हमारा जो कि ऑडियो का मसला हल नहीं हुआ। ठीक है जी। तो अब हमने क्या काम करना है, पहले इसका जो कि ये वाला EEPROM IC इसको ओपन करना है, इसको तब्दील करना है। ये हमने IC यहाँ से निकाला है और अब हम इसमें ये IC लगाने जा रहे हैं। ठीक है जी। IC हमारा लग चुका है और अब हम इसको पावर देकर चेक करते हैं क्या हमारा ऑडियो का मसला हल होता है तो ठीक है, नहीं तो इस LH76931 को चेंज करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो कि ऑडियो का मसला अभी तक हल नहीं हुआ, तो अब हमने इस IC को चेंज करना है और इंशाल्लाह अब हमारा मसला हल हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं मैंने IC का जो कि यह हिस्सा
सोल्डर ख़त्म कर दिया। अब हम इस आईसी को ओपन करते हैं। अब हम इसमें ये आईसी लगाएंगे। जब भी आपने आईसी लगाना उसका जो कि ये वाला हिस्सा देखकर लगाना है, उल्टा ना लगा दें। आईसी मैंने लगा दिया है और अब हमने क्या काम करना है कि इसका ये वाला जो कि ईप्रोम पहले वाला ही लगा देना है। उससे ये होगा कि जो कि इसकी पहले वाली जो भी सेटिंग है वो पहले वाली ही रहेगी। दूसरा लगाने से इसकी सेटिंग चेंज हो जाती है, तो अब हम इसको भी चेंज कर देते हैं। आईसी हमारा लग चुका है और ऑडियो का जो कि ऑडियो आउट स्पीकर है उसको भी मैंने लगा दिया है और पावर भी हमारी लगी हुई है। तो अब मैं इसको पावर देता हूँ और आईसी हमारा लग चुका है। तो अब हम इसका जो कि साउंड है वो चेक करते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका साउंड बिल्कुल ओके हो चुका है। इसका साउंड बिल्कुल ओके हो चुका है। तो अब मैं आपको इसकी स्क्रीन भी चेक करा देता हूँ। आखिरी बॉल कैच करने बाद। तो आज की थी हमारी ये वाली वीडियो। पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।